तो नमस्कार दोस्तों, ये जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था 5 अगस्त को, उसका आज रिजल्ट देखते हैं कि कितने लोगों ने सही जो है एक्वायर किया है। तो निर्देश कुछ इस प्रकार से था और टाइपिंग पेपर कुछ इस प्रकार से था। आपको इसको 10 मिनट में जो है टाइप करना है। ये टेबल तक था ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक। और चलिए इसमें कितना वर्ड था ये भी मैं आपको यहाँ से बता देता हूँ ताकि क्लियर हो सके। चलिए, एक ज़रूरी सूचना दोस्तों, आप सब जो है ना, जो ये टेक रिलेटेड जो कंप्यूटर से जानकारी है, टाइपिंग टेस्ट है, एमएस वर्ड का जानकारी, ये सब मेरे चैनल पे नहीं आएगा, बल्कि एक और नया चैनल मैंने इसीलिए ओपन कर दिया है। ये देखिए, एक्सलेंट सुनील सर टेक। तो इसमें जितने भी जो टाइपिंग रिलेटेड या फिर कहना चाहिए ये कंप्यूटर से जानकारी रिलेटेड वीडियो है ना, इसी चैनल पर आएगी। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि उस चैनल में अगर मैं ये सब डालता जाऊँ तो मेरे को फिर उसका इशू आ जाएगा मिक्स कंटेंट का। ठीक है, यूट्यूब में अगर होंगे तो आपको इस चीज़ के बारे में नॉलेजमेंट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। फाइल ओपन, ये 5 अगस्त को हुआ था। तो 5 अगस्त में यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट 5 अगस्त यही है शायद तक, ये देख लीजिए ये है। और इसमें जो है कितने वर्ड थे ये मैं आपको बता देता हूँ। 144 वर्ड यहाँ तक चल शायद तक है, ये देख लीजिए। 129 वर्ड यहाँ तक है और बाकी जो भी वर्ड है इसमें है। तो 129 में ले लीजिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 12, 1 2 3 4 5 6 12 6 72 वर्ड इसमें है, मतलब 129 और 72 201 वर्ड आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। 201 वर्ड का था और आपने इसमें क्या कर लिया है या कहाँ तक टाइप कर पाए हैं देखते हैं। तो सही टाइम समय में जो है भेजने वाले कौन कौन हैं, इसमें 11:30 से लेकर 11:41:30 तक कहना चाहिए वो मान्य होगा। और यहाँ पर मैंने क्लोज्ड कहीं पर लिखा हुआ होगा 11, ये 44 हो गया, बहुत ज़्यादा हो गया। चलिए देखते हैं 11:41, 11:42 नहीं होना चाहिए, ये कंडीशन था। निर्देश में शायद ये चीज़ लिखा होगा, देख लीजिए। 11:30 से 11:40 तक आपको मेटा टाइप करना है। उसके बाद आपको मुझे वापस टेलीग्राम में भेजना है 11:41 तक। जो मुझे 11:41 तक नहीं मिलेगा उसे कंसीडर नहीं। 11:41 तक का तात्पर्य है 11:41:59 तक, ठीक है, मतलब 11:42 नहीं होना चाहिए। तो चलिए देखते हैं, ये हो गया 11:40 में पहला आ गया। तो इनका पेपर कंसिडर होगा, बिल्कुल होगा इनको। तो इन्होंने बढ़िया टाइप किया है, इसमें कोई दो मत नहीं है। और इसको एक बार सेलेक्ट करके देख लेते हैं कितना वर्ड हो रहा है। ये 125 वर्ड यहाँ हो रहा है, मतलब हो सकता है 2-1 वर्ड छूट गया, खैर वो माइनर है, उसको छोड़िए। इनका कंसीडर होगा। ये हम जो है क्या नाम से, अरुण टाइपिंग। तो ये बढ़िया टाइपिस्ट हैं, ये एक दिन जॉब में आ जाएंगे मेरे को लगता है। और हल्दर का देख लीजिए, और ये कितना टाइम सेंड किए हैं मेरे को, ये किए हैं 11:40, मतलब कंसीडर होने लायक है बिल्कुल ये। और ये भी कंसीडर होगा, बिल्कुल होगा, क्योंकि इनका वर्ड काउंट देख लेते हैं हम। इनेबल एडिटिंग करना पड़ेगा हमको, यहाँ से करना पड़ेगा। 136 मतलब बिल्कुल होगा, ये तो हम देख ही लेंगे। आगे बढ़ते हैं और उसके बाद ब्रिज साहू का ले लेते हैं। ये नहीं होगा क्योंकि ये अधूरा है, 0 नंबर मिलेगा इनको कहना चाहिए। और ये हैं 11:41 के अंदर भी हैं, शुभम टाइपिंग करके, इनको देखते हैं। तो ये भी जो है कंसीडर होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। ये जो वर्ड काउंट देख लेते हैं 135 वर्ड है, लेकिन इसमें बहुत सारे मिस्टेक्स हैं। और 135 वर्ड यहाँ तो नहीं, यहाँ पर ही गड़बड़ है, ये बहुत सारे वर्ड छूट गया है, इसलिए कंसीडर नहीं हो पाएगा। सीधी सी बात, ऊपर में छूटा है और ये जो ब्रैकेट में है वो सब छूट गया है। तो इस सब वर्ड को माइनस करें तो ये जो है अपना जो 20 वर्ड पर मिनट का जो टाइपिंग स्पीड है वो एक्वायर नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये 0 नंबर ही आएगा कुल मिला के, और कुछ नहीं है। आपका डेटा यहाँ पर कंप्लीट नहीं है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये है तनुश्री राव का। तो इन्होंने चलिए सेंड कर दिया है 11:41 में, और यहाँ पर ये देख लीजिए 11:42 हो गया, क्लोज्ड हो गया। तो यहाँ से नीचे देखने का मतलब ही नहीं है, केवल एक कैंडिडेट है इनका, ये क्योंकि इन्होंने भेज दिया है मेरे को 11:41 में। तो चलिए यहाँ पर ये डेटा कंप्लीट है कि नहीं है देख लेते हैं। ये ऊपर का छोड़ दिए हैं, लेकिन लगभग कंप्लीट तो है लग रहा है डेटा। ये 139 वर्ड आ रहा है, बीच बीच में छूटा तो नहीं है। तो
ये कंसीडर करते हैं। तो चलिए, जिन लोग का कंसीडर नहीं हुआ है ना, उन लोग से निवेदन है, मतलब उन लोग प्रयास कीजिए कि आप लोग पहले सेंड करने की। और ये जिन लोग का कंसीडर हुआ है उनका हम टाइपिंग जो है सॉरी उसको पेपर को चेक करके यहीं पर आपको सेंड कर देंगे आज 1 घंटा के अंदर। थैंक यू।